Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Fa inna khayral hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharal umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqoo rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katheeran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Tamam qismon ki ta'rifat Allah rabbul alamin wahdahu la sharik li laiq zeba hai jo sari kainat ka tanha khaliq malik hai aur beshumar darud o salam ho Allah ke aakhri nabi janab e kareem Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki zaat e muqaddasa par hamari guftagu ایمان کے ایک انتہائی اہم حصے نکاح سے متعلق تھی جس میں بہت ساری بے قاعدگیاں ہمارے سامنے پائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے ہمارے لیے نکاح ایک مشکل ترین مرحلہ بن چکا ہے جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بڑا آسان بنا کر پیش کیا تھا بڑی آسانی کے ساتھ نکاح ہو جاتے یہاں تک کہ ایک روایت جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کی ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا کہ میں اپنے آپ کو آپ کے پر پیش کرتی ہوں یعنی میں نکاح کرنا چاہتی ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اسے دیکھا اور اپنی نکاحوں کو نیچے کر لیا یہ اس بات کی جانب اشارہ تھا کہ آپ اس سے نکاح نہیں کرنا چاہتے تب وہاں پر ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے انہیں نے کہا کہ اللہ کے رسول اگر آپ نکاح نہیں کرنا چاہتے تو اجازت دی دیئے میں کر لیتا ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نکاح میں مہر ادا کرنے کے لیے تمہارے پاس کچھ چیز موجود ہے انہوں نے کہا کہ یہی ایک چادر ہے اور اس کے علاوہ گھر میں کچھ نہیں ہے آپ نے کہا کہ اگر یہ چادر اس کو دے دو گے تم کیا پہنو گے جاؤ گھر میں دیکھو التمس ولو خاتم من حدید لوہے کی ایک انگوٹھی اگر مل جائے تو لے کر آ جاؤ گھر میں گئے تو لوہے کی ایک انگوٹھی بھی نہیں تھی جو مہر میں ادا کی جا سکے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تمہیں قرآن مجید کی کچھ صورت یاد ہے کہا کہ ہاں یاد ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا زوجتک بما معک من القرآن میں تمہارا نکاح قرآن کی ان صورتوں کے یاد کرانے کے بدلے میں اس سے کر رہا ہوں اور یہ نکاح ہو گیا کتنا آسان اور سادگی والا تھا ہم کہتے ہیں کہ پیر کے پر کھڑا ہونا چاہیے ساری چیزیں نکاح دراصل عزت نفس کا سب سے بڑا ضامن ہے اسلام میں عزت نفس کو سب سے زیادہ اہمیت دی گئی ہے اور اس کی برکتیں بھی ہیں انسان یہ سمجھتا ہے کہ نکاح کرنے کے بعد ہمارے لیے مسائل پیدا ہوں گے بلکہ اللہ کہتا ہے کہ تمہارے لیے زندگی کے راستے آسان کر دیے جائیں گے رزقوں کے دروازے کھول دیے جائیں گے شرط یہ ہے کہ اعتماد اور یقین ہو وہ توکل ہو جو اللہ رب العالمین کی ذات پر ہونا چاہیے ایک جملہ جارج برنارڈ شا کا ہے حالانکہ اس نے اس بات کو اور اس جملے کو اس کی تھیم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہی چوری کیا وہ کہتا ہے کہ تم مجھے ایک اچھی ماں دو میں تمہیں ایک اچھی قوم دوں گا یعنی اگر ماں بہتر ہوگی تو اس کے ذریعے جو نسل پیدا ہوگی جو سماج اور معاشرہ وجود میں آئے گا وہ نیک اور صالح ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے روایت کیا کہ الدنیا کلہا متاع وخیر متاعیہ المرأة الصالحہ کہ پوری دنیا یہ فائدہ اٹھانے کی جگہ ہے اور سب سے بہترین فائدہ اٹھانے والی چیز نیک عورت ہوا کرتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک عورت کو دنیا کا سب سے بہترین سامان قرار دیا اس لیے کہ وہ نیک ہے گھر میں آنے کے بعد اس کے ذریعے جو نسل چلے گی وہ نیک ہوگی گھر کا ماحول نیک ہوگا اور سماج اور معاشرے کو بہترین انسان فراہم ہونے والے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر
जो अहमियत दी वो दीनदारी को है। ये बात अलग है कि हमारे लिए दो ही चीज़ें ज़्यादा अहमियत रखती है, या तो हम चमड़ी देखते हैं या दमड़ी देखते हैं। दो ही चीज़ें हमारे नज़दीक सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है निकाह के मौके पर। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बातों को परे रख दिया। जिसे अहमियत देने का हुक्म दिया वो दीनदारी है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया एक मशहूर रिवायत, खुतबे के मौके पर भी ये बार बार पेश की जाती है कि तुन कहुल मरअतु लिमा अरबईन लिमालिहा वली हसबिहा वली जमालिहा वली दीनिहा फसफर बिदाद तीन तरीबत यदा, कि औरतों से निकाह करने की चार वजूहात है जिसकी बुनियाद के पर लोग निकाह करते हैं, किया जाता है, लेकिन हमें क्या करना चाहिए। वहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि दीन को तरजीह दी जाए। माल की बुनियाद के पर निकाह किया जाता है, खूबसूरती की बुनियाद के पर, ख़ानदान की बुनियाद पर और दीन की बुनियाद पर। आपने कहा कि दीनदारी को तरजीह दी जाए, इसलिए कि हम मार्केट में भी देखते हैं जिस चीज़ को अहमियत दी जाती है उसी का दाम सबसे ज़्यादा होता है। आज हमने निकाह के मार्केट में किस चीज़ को अहमियत दी है, चमड़ी और दमड़ी को, पैसे को। इस बुनियाद के पर वही चीज़ें हमें सबसे ज़्यादा अहमियत के हामिल नज़र आती है, बाकी सारी चीज़ें बेमाना है, हम उसे कोई अहमियत नहीं देते। दीनदारी है सब बेमाना है, अखलाक है सारी चीज़ें, हम इसे अहमियत नहीं देते। इस बुनियाद के पर ये चीज़ें मार्केट में नज़र भी नहीं आती है। कोई बाप अपनी बच्ची को ये हुनर और ये सारे अखलाकी कैरेक्टर के मामला सिखाता भी नहीं है, उसकी तरबियत भी नहीं सही तरीके से करता है। इसलिए कि मालूम है कि इन बुनियादों के पर बच्ची का पैगाम निकाह नहीं आएगा, उसे देखता है जिसकी बुनियाद के पर निकाह का पैगाम आएगा। यहाँ तो नौशा ख़रीदा जाता है। एक शायरा बड़ी प्यारी बात कहती है कि यहाँ रिश्तों का भी मोल इस बाज़ार में है महंगाई। यानी जैसे उसकी डिग्री होगी, जैसे उसकी पढ़ाई होगी, जैसे उसके मामलात होंगे, उस एतबार से जहेज़ का, या जिससे आज की ज़बान में हम कहते हैं होंडा, जो कि इस्लाम का बनाया वो उसूल और ज़ाबता है ही नहीं, बल्कि इस्लाम इसके बिल्कुल बरखिलाफ़ है। इसलिए कि एक बाप अपनी बच्ची की 16, 17, 18 सालों तक 20 सालों तक कितनी मेहनत के साथ परवरिश करता है, उसके नफ्स इज़्ज़त नफ्स की हिफाजत करता है, अपना माल खर्च करता है, अपने खून जिगर को लगाता है, उसके बाद अपनी बच्ची को दूसरे के हवाले करता है, उसके बाद उसे पैसा भी देना पड़े, ये बात कहाँ अक्ल में आती है। अक्ल इसे गवारा नहीं करती है, और इस्लाम जो कि दीन फितरत है वो इसको कैसे गवारा करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का कोई एक वाक्य बताइए जहाँ पर जहेज का लेन देन और इस तरह की सारी बातें हुई हों, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला ना इन दोनों के दरमियान जो निकाह हुआ और कुछ चीज़ें आपने इनायत की, वो जहेज़ नहीं था। इसलिए कि हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला नुमा के ज़िम्मेदारी सरपरस्ती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर ही थी, दोनों के गार्जियन आप ही थे, और वो सामान जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया था वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला नु के अपने खर्च से था। तो ये बिला वजह की दलील बनाने की कोशिश करना कि जहेज़ साबित होता है फजूल है। तोहफे के नाम के पर बातें पेश की जाती है कि तोहफा है, किसी चीज़ का नाम तब्दील करने से हकीकत तब्दील नहीं हो जाती है। कि अगर कोई शख्स कोका कोला की बोतल पे उसका लेबल लगा दे और उसके अंदर शराब रखकर बेचने लग जाए, तो ऐसा नहीं है कि उसे कोका कोला ही समझा जाएगा। इसलिए कि जो हकीकत है वही हकीकत है, लेबल के चेंज करने से कुछ नहीं होता है। तो ये हरकतें की जा रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीनदारी को अहमियत दी, इसकी बहुत सारी मिसालें मिलती है। तिर्मिज़ी की रिवायत में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा अताकुम मन तरदौन दीनह व खुलुका फज़व्विजू व इल्ला तफ़अलू तकुन फितनतुन फिल अर्ज़ व फसादुन अरीद, के अगर तुम्हारे पास किसी ऐसे शख्स का पैगाम निकाह है जो कि दीनदारी और अखलाक के एतबार से बेहतर हो, जिसकी दीन और जिसके अखलाक को तुम पसंद करते हो, फज़व्विजू निकाह कर दो, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो बहुत बड़ा फसाद पैदा हो जाएगा। इसलिए कि अगर दीन और अखलाक को तरजीह नहीं दी गई तो किस बात को तरजीह दी जाएगी, किन बुनियादों के पर निकाह किए जाएंगे। तो ये तरजीहात हैं हमारी, और इन्हीं तरजीहात की बुनियाद के पर निकाह करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक अहम हदीस में आपको पेश करूँ निकाह से मुतालिक, ये बताने के लिए कि निकाह में बड़ों के मशवरे को शामिल रखना चाहिए। इसलिए कि जवानी की उमंगे, जवानी के जोश में बहुत सारे नौजवान लड़के और लड़कियां बह जाते हैं, और वो ये समझते हैं कि हम जो फ़ैसला कर रहे हैं बहुत बेहतर है,
हमारे माँ बाप को क्या समझता है। हालांकि माँ बाप अपने बच्चे के बेहतर मुस्तकबिल को जितने अच्छे तरीके से समझ सकते हैं और उसके मुस्तकबिल को संवारने की कोशिश कर सकते हैं, कोई और नहीं कर सकता है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने किताबु तलाक में एक रिवायत को नकल किया, हजरत फातिमा बिन कैस रज़ी अल्लाह तआला जब इनके शौहर अबू अम्र बिन हस ने तलाक़ बत्ता उन्हें दे दी और अपने वकील के ज़रिए थोड़ी सी जौ उनको भेजा दी, बहुत नाराज़ हुई, कहा कि इतनी सी जौ भेजिए। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उन्होंने मुकदमा पेश कर दिया कि ये देखो इतनी सी जौ हमारे पास भेजे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लईस लकी अलैहि नफका, कि तुम्हारे खर्चों की जिम्मेदारी अबू अम्र बिन हफ्स के ऊपर अब नहीं रही है, उन्होंने तुम्हें तलाक बत्ता दे दिए, आखिरी तलाक उन्होंने दे दिया, अब तुम अपने शौहर की जिम्मेदारी नहीं हो, अब एक काम करो तुम्हारी इद्दत उम्मे शरीक रज़ी अल्लाह तआला के घर पे बिता लो। फिर बाद में आपने मना कर दिया, कहा कि वो बड़ी सखी और फयास किस्म की औरत है, वहाँ पर मेरे सहाबा आते रहते हैं इसलिए कि वो सदका और खैरात करते रहती है, एक काम करो तुम हजरत अब्दुल्ला इबन उम्मे मकतूम रज़ी अल्लाह तआला के घर के पर ये इद्दत गुजारो, इसलिए कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मकतूम रज़ी अल्लाह तआला नाबीना साहबी हैं, तदईना सियाबा की, वहाँ तुम अपने कपड़े भी उतारोगी, कपड़े चेंज करोगी, कोई मसला नहीं होगा। चुनांचे उन्होंने अपनी इद्दत गुजारी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा था कि जब तुम अपनी इद्दत पूरी कर लेना तो उसके बाद मुझे आकर इस बात की इत्तला देना, मुझसे मशवरा करना कि किससे तुम्हें निकाह करना है। कहा कि ठीक है। इद्दत ख़त्म हो गई। इद्दत के ख़त्म होने के बाद वो आकर कहती हैं कि मुझे दो लोगों ने पैगामे निकाह दिया है, एक अबू जहम रज़ी अल्लाह तआला और दूसरे हज़रत मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह तआला। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो अबू जहम ये अपनी लाठी अपने कांधे से नहीं उतारते, जिसकी तफसीर मुहद्दिसीन ने यह की है दर्राबुल लिन्निसा और कुछ मुफस्सिरीन ने की है कि वो सफ़र बहुत ज़्यादा करते हैं और कुछ मुफस्सिरीन ने की कि दर्राबुल लिन्निसा कि वो औरतों को मारते बहुत है और तुम ये बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। और हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला इनका मामला ये है फसोलोकुल्ला मालला, ये बड़े गरीब किस्म के आदमी, इनके पास पैसा नहीं है और तुम उनके यहाँ अपनी ज़िंदगी नहीं गुजार सकती, तो एक काम करो इनकी ही उसामा बिन ज़ैद, हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला नुमा के साथ निकाह कर लो। तो ये कहती है कि फ़कर ही तो मुझे नापसंद हुआ कि मैं एक आज़ाद गर्दा ग़ुलाम के बेटे के साथ निकाह कर लूँ। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा इनकी ही उसामा से निकाह कर लो, तो मैं राज़ी हो गई। निकाह करने के बाद वो कहती हैं कि अल्लाह ने मेरे और हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला के दरमियान इतनी मोहब्बत रखी थी, हमारी रिश्तेदारी और हमारी ज़ौजियत इतनी बेहतरीन और शानदार थी कि लोग मिसाल दिया करते थे, रश्क किया करते थे कि अगर कोई जोड़ा होना चाहिए तो उसामा बिन ज़ैद और फातिमा बिन कैस रज़ी अल्लाह तआला की तरह होना चाहिए। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशवरे की बरकत से था। उनके पास दो दो पैगामे निकाह, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके नापसंद करने के बावजूद भी किससे निकाह करने का हुक्म दिया, हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला से, और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशवरे को कबूल किया, जिसका फ़ायदा ये हुआ कि उनकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी बहुत शानदार हो गई, लोग रश्क किया करते थे, ये फ़ायदा है। मैं एक बेहतरीन मिसाल आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, वो है हज़रत सईद बिन मुसय्यिब रहिमहुल्ला सय्यिदुत ताबईन की मिसाल। निकाह के ताल्लुक से इससे बढ़कर मिसाल आपको नहीं मिल सकती है। इनकी बच्ची जो बेहतरीन तरबियत याफ्ता और तालीम याफ्ता थी, मदीना का गवर्नर खुद अपने बच्चे के लिए पैगाम निकाह भेज चुका था लेकिन उसे उन्होंने रद्द कर दिया था। किससे निकाह किया? इनका एक शागिर्द था अब्दुल्ला, ये उनके दरस हदीस के अंदर शामिल हुआ करता था, कुछ दिनों से वो दरस हदीस में गायब था, आ ही नहीं रहा था। जब हजरत सईद बिन मुसय्यिब रहिमहुल्ला ने उसके बारे में लोगों से तफ्तीश की, घर पर जाकर पता लगाया तो पता चला कि उसकी बीवी का इंतकाल हो चुका है, जिसकी वजह से वो दरस हदीस में शामिल नहीं हो पा रहा है। हज़रत सईद बिन मुसय्यिब रहिमहुल्ला ने फौरन अपनी बच्ची का निकाह, जिसका पैगाम वक्त के गवर्नर के बच्चे के साथ आया था, उस शागिर्दों के हवाले कर दिया, उसके निकाह में दिया और रात के वक्त ले जाकर दरवाजे पर छोड़ भी दिया।
جب دروازے کے پر حضرت سعید بن مسیب رحم اللہ پہنچے تو یہ ان کا شاگرد عبداللہ کہتا ہے، میں نے کہا کہ کون؟ تو باہر سے جواب آیا سعید، تو وہ کہتا ہے کہ مدینہ میں جتنے سعید تھے میں نے سارے لوگوں کے بارے میں غور و فکر کیا کہ فلا سعید ہو سکتا ہے فلا سعید، لیکن میں یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ حضرت سعید بن مسیب رحم اللہ میرے دروازے پر آ سکتے ہیں۔ چنانچہ میں نے دروازہ کھولا تو حیران رہ گیا کہ حضرت سعید بن مسیب رحم اللہ میرے دروازے پر اپنی بچی یعنی میری بیوی کے ساتھ جس سے میرا نکاح ہو چکا تھا لے کر موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو جب تمہارا نکاح ہو چکا ہے اور تم گھر میں اکیلے بھی ہو تو پھر تمہارا اکیلے رہنا مناسب نہیں ہے، یہ تمہاری بیوی ہے اسے اپنے گھر کے اندر رکھو۔ چنانچہ اسی دروازے کے پر اس کی بدائی کی اور وہاں سے واپس چلے آئے۔ اب صبح ہوئی، صبح ہونے کے بعد ان کا شاگرد درس حدیث کی محفل میں شرکت کے لیے جانے لگا تو بیوی نے روک لیا، کہا کہ کہاں جا رہے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کہ تمہارے والد یعنی میرے سسر حضرت سعید بن مسیب رحم اللہ کی مجلس میں شرکت کے لیے جا رہا ہوں۔ تو بیٹی نے کہا کہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ جتنی حدیثیں وہ تمہیں پڑھانے والے ہیں وہ ساری حدیثیں مجھے یاد ہیں، یہاں بیٹھو ساری حدیثیں میں تمہیں یاد کرا دیتی ہوں۔ اب بیوی بھی تھی اور معلمہ بھی، بیوی ہی اس شاگرد کی معلمہ بن گئی۔ یہ ایک مثالی شادی تھی، یہ مثالی شادیاں اسی طرح کی مثال ہمیں قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم اس طرح سے مثال نہیں بلکہ دھوم دھڑاکا زیادہ سے زیادہ اخراجات، جبکہ شریعت نے حکم دیا کہ جتنا کم خرچ کیا جائے اتنا بہتر نکاح ہوتا ہے، جبکہ ہم زیادہ سے زیادہ خرچ کر کے ثابت کرتے ہیں کہ بہتر نکاح یہ ہوتا ہے، شریعت کے بالکل خلاف کام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ نکاح کے بہت سارے طریقے پہلے تھے جسے اسلام نے ختم کر دیا، اور جو بہتر اور احسن طریق تھا اسے اپنی جگہ کے پر قائم رکھا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، دیکھیے نکاح کیسے کیسے اور کس انداز کے اندر ہوا کرتے تھے۔ یہ کہتی ہیں کہ جاہلیت میں چار طریقے کے نکاح تھے جن میں سے تین نکاح کو شریعت اسلامیہ نے باطل قرار دیا اور ایک کو اپنی جگہ کے پر برقرار رکھا۔ پہلا وہی نکاح تھا جو عام طور سے آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لڑکے والے یا لڑکی والے پیغام نکاح بھیجتے، ذمہ داران آپس میں بیٹھنے کے بعد بات چیت کرتے اور مشورے سے نکاح ہو جاتا۔ دوسرا نکاح کیسا تھا کہ ایک مرد اپنی بیوی کو حالت حیض سے پاک ہونے کے بعد گاؤں کے کسی اچھے مرد کے پاس بھیجا کرتا تھا، اور اس کے بعد جب اسے یقین ہو جاتا کہ اس کی بیوی حاملہ ہو گئی ہے تو چاہتا تو اس کے ساتھ تعلق قائم رکھتا، نہیں تو نہیں۔ یہ اس لیے کیا جاتا تھا تاکہ بچہ اچھی نسل کا پیدا ہو، توانا پیدا ہو۔ یہ ہندوستان کے اندر بھی نیوگ کے نام سے جانا جاتا ہے، آج بھی کچھ علاقوں میں یہ جاہلیت کی رسم زندہ ہے کہ جہاں پر اپنی خود کی عورت کو کسی غیر مرد کے بستر کے پر اعلیٰ ترین نسل کے بچے حاصل کرنے کے لیے بھیجا جاتا ہے، جانوروں کی طرح گئی گزری حرکتیں کی جاتی ہے۔ اسے اسلام نے بین کر دیا، یہ سوائے زناکاری اور بدکاری اور بے حیائی کے کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد نکاح کی ایک اور شکل تھی کہ 10 سے کم افراد کی ایک جماعت ایک ہی عورت سے تعلق قائم کرتی، اور تعلق کے قائم کرنے کے بعد جب اس عورت کے یہاں پر بچہ پیدا ہوتا تو یہ سارے مردوں کو اپنے پاس بلایا کرتی تھی، اور اپنی مرضی سے جس کے نام کے پر اس بچے کو منسوب کرنا ہے کر دیتی اپنی طرف سے۔ اب کوئی بھی باپ ہو سکتا ہے، جس کی طرف وہ چاہے منسوب کر دیتی کہ بچہ تمہارا ہے، اور اس کے بعد اس بچے کو اسی کی طرف منسوب کر دیا جاتا، اس کا باپ مانا جاتا۔ یہ نکاح کا ایک طریقہ تھا۔ اور چوتھا طریقہ کون سا تھا؟ چوتھا طریقہ یہ تھا جسے ہم اپنی عام زبان کے اندر ویشیا کہتے ہیں، رنڈیاں کہتے ہیں، جو عرب کے علاقوں میں اپنے دروازوں کے پر جھنڈیاں لگا کر رکھا کرتی تھی۔ کوئی بھی مرد آئے، کسی مرد کے لیے روک ٹوک کچھ بھی نہیں تھا، وہ آئے آنے کے بعد اپنی ضرورت پوری کرے۔ اس کے بعد جب اس کے یہاں پر بچہ پیدا ہوا کرتا تھا تو یہ سارے مردوں کو بلاتی، اور کسی کو اس بات میں کوئی فکر نہیں تھی کہ اس کی آواز کے پر لبیک نہ کہے، فوراً آ جاتا۔ اس کے بعد قیافہ شناس کو بلانے کے بعد پھر اس کے قیافہ شناسی کے ذریعے سے یہ طے کیا جاتا تھا کہ ان سارے لوگوں میں سے کس کا بچہ ہے،
उसके बाद उस बच्चे को उसके बाप की तरफ मंसूख किया जाता। इस्लाम ने ये सारे तौर तरीके ख़त्म कर दिए, निकाह को बिल्कुल आसान बना दिया, और वो सारे रसूम रवाज जिनकी बुनियाद के पर निकाह मुश्किल तरीन बन सकता था, इस्लाम ने उसको बैन कर दिया। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत का एक मकसद यही था, वयदअउ अनहुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम, उनके पर जो बोझ थे और जिन बेड़ियों में वो जकड़े हुए थे उससे उन्हें आज़ाद करना था, उससे उन्हें निजात दिलाना था। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद था। अब हम बिला वजह उन्हीं चीज़ों को अपने पर ला दें और निकाह को मुश्किल तरीन बनाने की कोशिश करें तो ये हमारी बेवकूफ़ी नहीं तो और क्या हो सकता है। शरीयत इस्लामिया में देखिए, आज हमने जो हुंडे के नाम के पर रवाज बना लिया है, बिरादियों के नाम के पर निकाह के दरमियान बहुत सारी बंदिशें पैदा कर दी हैं, क्या इस्लाम के अंदर इन सारी चीज़ों का वजूद था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा बिनते कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो क़ुरैश बिरादरी की हैं उनका निकाह किससे किया? हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, जो एक आज़ाद करदा ग़ुलाम के बेटे थे। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला ये भी आज़ाद करदा ग़ुलाम, और रंग रूप के अतबार से आपको पता है कि हबशी सोडान वगैरह के इलाकों में रहने वाला कैसा शख्स होता है। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के निकाह में हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ़ जो कि क़ुरैश बिरादरी के, मालदारी में भी अपनी मिसाल आप थे, अपनी बहन को उनके निकाह में दिया। असहाबे इकराम ने ये सारे रिश्ते नाते सिर्फ ईमान की बुनियाद के पर तय किए, बिरादरियों की बुनियाद के पर नहीं, जबकि हमने बहुत सारी अड़चने बहुत सारी मुश्किलात पैदा करके निकाह को मुश्किल तरीन बना दिया है, और उसके खमियाजे हमें भुगतने पड़ते हैं कि कभी बच्चियां भाग कर जाती हैं, कभी बच्चे हमारी इजाज़त के बगैर निकाह कर रहे हैं। वही अगर हमने दीनदारी और ईमान की बुनियाद के पर इन सारी चीज़ों को कायम किया होता तो आज ये दिन हमें देखने नहीं पड़ते। हमने हुंडे और मुख्तलिफ़ किस्मों के रस्म रवाज बना लिए जिनकी बुनियाद के पर ये चीज़ें तय हो रही हैं, बिरादरियों के नाम के पर। हालांकि बिरादरी के ताल्लुक से शरीयत इस्लामिया ने एक आसान सी चीज़ हमें बताई है कि अल्लाह ने हमें मुख्तलिफ बिरादरियों में क्यों तकसीम किया, वजअलनाकुम शुउबन व कबाइल लितअरफू, हमने तुम्हें मुख्तलिफ बिरादरियों और कबाइल में इसलिए तकसीम किया ताकि आपस में एक दूसरे को पहचान सको। ये हमारी पहचान का ज़रिया है, हमारी शान का ज़रिया नहीं है। और शान पैदा करना है तो कुरान मजीद कहता है इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि तुम में सबसे ज़्यादा बाइज़्ज़त काबिल तकरीम वो है जो तकवा वाला है। तकवा का इख्तियार हर किसी को है, हर कोई तकवा के ज़रिए अपने आप को शानदार बना सकता है, काबिल तकरीम बना सकता है। कुरान मजीद आप पढ़िए, जिसके ज़रिए हमने निकाह को मुश्किल बनाया और जिन बुनियादों के पर निकाह हमारे लिए एक मसला बन चुका है, हुंडा है, मुख्तलिफ़ ज़रिए से पैसों का मुतालबा करना है, जहेज़ का मुतालबा करना है, कितनी बच्चियां महज इस बुनियाद के पर जला दी जाती है कि वो अपने बाप के घर से अपने मायके से उतना पैसा या उतना सामान नहीं ला पाती है जितना उसके ससुराल वाले मुतालबा कर रहे थे, जाने गंवानी पड़ती हैं। ये मुश्किल तरीन मरहला है। कुरान मजीद मीरास के बारे के में जो आयात है उन्हें बयान करने के बाद कहता है कि वमन यासिल्लाह व रसूल व यतअद्द हुदूद, कि जो भी अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेगा और उसके हदूद को पामाल करने की कोशिश करेगा तो इन लोगों के लिए आगे चलकर अल्लाह अजाब मुहीन, जलील कर देने वाले, रुसवा कर देने वाले अजाब का वादा करता है, यानी वो अजाब जो हमारे जिल्लत और रुसवाई के अंदर मुबतला कर देगा अल्लाह और उसके रसूल के हदूद को पामाल करने की वजह से, नाफरमानी करने की वजह से। आज हम शरीयत इस्लामिया को पामाल करते हुए विरासत में बच्चियों को हक नहीं देते हैं, लेकिन गैरों की नक्काली करते हुए शादी के मौके के पर फजूल रस्मों को बराबर अदा करते हैं। शरीयत ने हुक्म दिया है कि निकाह को आसान बनाया जाए, अखराजात, जहेज और इस तरह के हुंडे सब खत्म, लेकिन हम वो काम करते हैं। शरीयत ने हुक्म दिया कि मीरास में से बच्चियों को हक अदा किया जाए, लेकिन वो काम हम नहीं करते तो अल्लाह का अजाब हम जैसे लोगों के पर नहीं आएगा तो किसके पर आने वाला है, जबकि इसके लिए शरीयत ने कानून नाफिज कर दिया। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत इन तमाम किस्मों के बोझ और बेड़ियों से आज़ाद करने के लिए भी थी, जबकि हम उन्हीं बंधनों के अंदर अपने आप को बांधते चले आ रहे हैं जिसकी बुनियाद के पर ये मसाइल हमारे सामने पैदा हो रहे हैं। लिहाजा हमें अगर इन सारी झंझटों से, रसूम और रवाज और मुख्तलिफ किस्मों के फ़िक्र से आज़ादी हासिल करना है
اور وہی معاشرہ پیش کرنا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا تھا، تو انہی اصولوں کے پر، انہی ضابطوں پر چلنا ہوگا جو شریعت اسلامیہ نے ہمارے لیے طے کیے ہیں۔ اسی سے جڑا ہوا ایک اور اہم مسئلہ جو اسلام کی نگاہ میں انتہائی اہم ہے، ایمان کا ایک اہم رکن ہے، رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ داری کے بندھن کو قائم رکھنا۔ انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں ہم اس کے بارے میں باتیں لے کر آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔